अगर आप नथिंग फोन यूजर्स हैं और आपके फोन का बैटरी खराब हो गया है, डैमेज हो गया है या फिर फूल गया है, तो हम हमारी शॉप पर आएं और आप हमारी शॉप पर आकर 100% केयर ओरिजिनल बैटरी डलवा सकते हैं। हमारे पास नथिंग के सभी मॉडलों का 100% केयर ओरिजिनल बैटरी अवेलेबल है, चाहे नथिंग 1 हो, CMF हो, नथिंग 2A हो, नथिंग 2 हो, नथिंग 3A हो, 3 प्रो हो या फिर नथिंग का कोई सा भी मॉडल हो। हमारे पास सभी मॉडलों का 100% केयर ओरिजिनल विद 6 मंथ वारंटी के साथ अवेलेबल है और सर्विस सेंटर से काफी कम प्राइस में। आप आइए और 100% केयर ओरिजिनल बैटरी डलवाइए विद 6 मंथ वारंटी के साथ। हमारी शॉप का एड्रेस है अवधेश मोबाइल, पिंटो पार्क, ग्वालियर।